मेरी हंसी नहीं तेरी हंसी है, मेरी हंसी नहीं तेरी हंसी है, जाएगी लाज तुम्हारे नाथ मेरो का बिगड़े वो जाएगी लाज। निश्चिंत रहता अब राम जी जाने मंदिर में झाड़ू लगाए तो रघुनाथ जी की तरफ देखे, बर्तन मांजे तो रघुनाथ जी की तरफ देखे, जीवन ऐसा बस राम जी के चरणों में समर्पित। तारीख के एक दिन पहले पुजारी जी ने कहा केवट तुम जाओ अदालत में ताकि समय से पहुंच जाओ। अब रही रघुनाथ जी के मन की तो रघुनाथ जी जाने, केवट तो प्रणाम करके चला गया। दूसरे दिन सवेरे सवेरे पुजारी जी आज जल्दी जागे, स्नान किया, भगवान को स्नान कराया, नई पोशाक पहनाई, बड़ी जल्दी कुछ बनाकर भगवान को भोग लगाया। सोच रहे थे आज भगवान को पहली बार बाहर जाना है, कपड़े अच्छे होने चाहिए, कुछ खा पी के जाएंगे तो भूखे नहीं रहेंगे। लेकिन आंखों में आंसू भर कर कहते जाइए जरूर, उस आपके अलावा और कोई नहीं है। कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी, कृपा की न हो जो आदत तुम्हारी, कृपा की न हो आदत तुम्हारी, कृपा की न हो तो सुनी ही रहती अदालत तुम्हारी, कृपा की न हो आदत तुम्हारी, कृपा की न हो, कृपा की न हो। गरीबों की दुनिया है आबाद तुमसे, आबाद तुमसे, गरीबों से है बादशाह तुम्हारी, गरीबों से है बादशाह तुम्हारी, कृपा की न हो आदत तुम्हारी। आंसू भरकर पुजारी जी प्रार्थना कर रहे हैं। उधर केवट पहुंचा अदालत में, जज साहब ने कहा केवट तुम्हारे गवाह कहां है? केवट बोला हुजूर वो तो सब जगह रहते हैं, यहीं कहीं होंगे, यहीं कहीं होंगे, बुलवाओ। चपरासी को आदेश हुआ, चपरासी ने कहा रघुनाथ हाजिर हैं, रघुनाथ हाजिर हैं, रघुनाथ हाजिर हैं, रघुनाथ हाजिर हैं, हाजिर हैं, ऐसे तीन नारे जो लगाए हैं। तो क्या देखा, चाल लटपटी सी, एक वृद्ध की झुकी सी देह, लड़खड़ाते हुए एक बूढ़ा आदमी लाठी टेकते हुए आ रहा है, वहीं से इशारा कर रहा है कि आ रहा हूं। चटपटी सी एक वृद्ध झुकी धाये हैं, हाथ माह छड़ी पलसी की ही, माथे पर रोरी चारु चंदन चढ़ाए हैं,
साहब के सामने विनीत चपरासी आज रघुनाथ जो गवाह बने। साहब के सामने विनीत चपरासी सार आज रघुनाथ जी गवाह बने। केवट ने प्रणाम कर लिया। सेठ जी चौंके कि ये कौन। जज साहब ने कहा रघुनाथ जी आपका ही नाम है जी। केवट ने रुपया वापिस कर दिया। हाँ कोई प्रमाण है। सेठ जी ने खुद रसीद लिख ली थी। बेईमानी आ गई मन में दी नहीं केवट को। सेठ जी को यहीं रखा जाए इनकी बैठक में रखा हुआ रजिस्टर मंगाया जाए। उस रजिस्टर में वो रसीद अब तक सुरक्षित है। सर्वांत